राम राम भाइयों, आप सभी को। आज मैं अपनी गिर गाय के बारे में आपको बताऊंगा, जो कि ये देख रहे हैं आप सब, कबरी कलर में गाय है। काफ़ी सुंदर, काफ़ी शांत। और ये गाय जो है हमारी थर्ड इलेक्टेशन की है। थर्ड इलेक्टेशन में भी प्रेग्नेंट हो चुकी है। और बाकी देखने को आप देखिए कितनी सुंदर, कितनी अच्छी गाय है कबरी कलर में। देखिए कितनी मस्ती कर रही है आज मेरी गाय। ये हमारी डेयरी रीवा में है, जो कि अबिका गिर डेयरी फार्म के नाम से रजिस्टर्ड है।